मिकाओ तोता ज़्यादातर जनूबी अमेरिका के जंगलात में रहता है, जहाँ बहुत ज़्यादा हरियाली और ऊंचे दरख्त होते हैं। ये तोता अक्सर ग्रुप में रहता है ताकि एक दूसरे को खतरे से बचा सके और मिलकर खाना ढूंढ सके। मिकाओ तोता फल, बीज, गिरी, पत्ते और सब्ज चीज़ें खाता है और कभी कभार मिट्टी भी खाता है ताकि पेट साफ रहे। ये अपना ज़्यादा वक्त उड़ने, खेलने और खाना तलाश करने में गुजारता है और रात को ऊंचे दरख्त पर महफूज जगह पर सो जाता है। मिकाओ तोते आमतौर पर एक ही साथी के साथ पूरी जिंदगी गुजारते हैं और मिलकर अपने बच्चों की देखभाल करते हैं।